क्या हो ज़ुबैर भाई, परेशान लग रहे हैं आप? नहीं यार कुछ नहीं। नहीं बताओ बताओ, मैं हेल्प कर सकता? यार आपको तो पता ही है यार, हम्म, इतने सालों से सब ठीक जा रहा है। हम्म। पता नहीं यार क्या हुआ है, एकदम से आपकी भाभी डिवोर्स मांग रही है। डिवोर्स मांग रही है? हाँ यार। अच्छा, तो दे दो यार। हाँ, वैसे भी आपने हमेशा ही तो कहा है हमसे कि जो भी मांगोगी हंसते से दे दो। दे दो फिट है, दे दो।